दोस्तों यहाँ पर यह कपल एक गेम खेल रहे हैं जो कोई बैलून को सबसे पहले फोड़ देगा और ग्लासों के ऊपर रखे हुए अंडे को ग्लासों के अंदर रख देगा और उनके बगल में रखे हुए गिलासों को एक एक करके लाइन से लगा देगा। वह इस गेम को जीत जाएगा और उसे सामने टेबल पर रखे हुए पूरे 10,000 रुपए इनाम में मिल जाएंगे। तभी दोनों कपल गेम को जीतने के लिए बहुत ही जल्दी से गेम को खेलने लगते हैं, पर लास्ट में गेम कौन जीता वह देखने से पहले जो कोई भगवान राम के सच्चे भक्त हैं केवल वही लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तभी लास्ट में लड़की ने सबसे पहले अंडों को ग्लासों के अंदर रख दिया और वह इस गेम को जीत गई।